एक बार में बोर करवा के लेकर आ चुके हैं दोस्तों। जो भी हमारा लेथ वाला काम था सारा हो चुका है। दोनों भाल्व नया डाले हैं, तो गेट भी कटा हुआ था, गेट को भी चेंज किए हैं। और ये पिस्टन है हमारा 25 नंबर, देख पा रहे हैं। ये हमारा पहला बोर हुआ है। तो खड़ा इंजन में साउंड का इशू रहता है दोस्तों। फिटिंग करने के बाद साउंड भी आपको सुनाएंगे, तो फटाफट इसको फिट कर लेते हैं। यहाँ पर मुकम्मल तरह से हम रिंग पिस्टन को पहना चुके हैं और ये हमारा भाल्व वगैरह है, सारा कुछ हम फिट कर चुके हैं दोस्तों। इसको चढ़ा लेते हैं, फिटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो है बलोक को हम चढ़ा चुके हैं, प्रॉपर तरह से मुकम्मल करते हैं। गाड़ी को स्टार्ट करके साउंड सुनाएंगे सर, तो पूरा तरह से फिटिंग कर लेते हैं। देख पा रहे हो मुकम्मल तरह से जो है हेड बलोक को हम चढ़ा चुके हैं, परफेक्ट तरह से हो चुका है। तो दोस्तों इसका टैंक को लगा लेते हैं। गाड़ी को डायरेक्टली स्टार्ट करके आपको बताएंगे साउंड कैसा है नहीं। तो टैंक को चढ़ा लेते हैं, टैंक वगैरह सारा कुछ लगा चुके हैं। यहाँ गाड़ी स्टार्ट करके बता दें, इस तरह से ऑन करेंगे, इसका साउंड भी सुनाएंगे। तो गाड़ी देख पा रहे हैं स्टार्ट कंडीशन में, और साउंड यहाँ पर आप सुन पा रहे हैं एकदम परफेक्ट तरह से, कोई तरह का इशू नहीं है। इस तरह से हमारा मुकम्मल तरह से काम हो चुका है। यहाँ पर गाड़ी को ऑफ कर देते हैं।